हाय फ्रेंड्स, आजकल सबको सूखी खांसी यानी ड्राई कफ की प्रॉब्लम बहुत होता है। सूखी खांसी से राहत पाने के लिए एक घरेलू नुस्खा लेना चाहिए। तो फ्रेंड्स, अब देखते हैं कि सूखी खांसी यानी ड्राई कफ को घर में कैसे कम करना है। एक बर्तन में 1 कप पानी डालेंगे। दस से 15 सूखे अंगूर डाल के मीडियम फ्लेम में डाले हुए पानी आधा होने तक उबालना चाहिए। अब ढक्कन से ढक लेना है। अब ढक्कन निकालेंगे। अब सूखे अंगूर अच्छी तरह उबाला है। उबालने के बाद गैस ऑफ करके एक छोटी कटोरी में डालेंगे। एक या 2 कप दूध डाल के इसको उबालेंगे। फ्रेंड्स, सूखे अंगूर के साथ दूध भी उबाल सकते हैं, पर कभी कभी दूध खराब हो जाता है, इसीलिए सूखे अंगूर और दूध को अलग से उबालना चाहिए। अब अंगूर के पानी एक ग्लास में डालते हैं। अब उबाले हुए सूखे अंगूर के रस निकालेंगे। आप चाहे तो सूखे अंगूर भी डाल के खा सकते हैं, पर बच्चों को पिलाने समय सूखे अंगूर नहीं डालना चाहिए, सिर्फ इसका रस डालना है। अब सूखे अंगूर के पानी के अनुसार दूध डालेंगे। अब शक्कर डालेंगे। फ्रेंड्स, आपको जितना चाहिए उतना शक्कर डाल सकते हैं। अब अच्छी तरह मिक्स करेंगे। अब सूखे अंगूर की दूध तैयार हुआ। फ्रेंड्स, इसे सोने से पहले रात में पीना चाहिए। 10 से 15 दिन पी लेना चाहिए। इसे ठंडा नहीं पीना है, गर्म ही पीना चाहिए। इससे शक्ति भी मिलता है, सूखे खांसी से तुरंत राहत देता है और हड्डियों की दर्द को भी कम करता है। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। आपको ये नुस्खा पसंद आए तो प्लीज सब्सक्राइब कीजिए, लाइक करना मत भूलिए। साइड में बेल बटन है, वो भी क्लिक कीजिए। इससे आगे आने वाला वीडियो सबसे पहले आप देख सकते हैं। आपकी अपेक्षित घरेलू नुस्खा के लिए कमेंट बॉक्स में बताइए। आप हमेशा सुरक्षित और स्वस्थ रहें। धन्यवाद।